माशाल्लाह जी 0 पॉइंट तो सुबह सुबह रौनक लग गई है। ज़्यादा बाबू अख्तर बापू मास्टर आजम विश्वास सुबह सुबह साढ़े 0 पॉइंट हाँ हाँ फ्रिज भी विका हुए अला नवी पहलो बाटर है 144 वाले 50,000 रुपया बिल्कुल जा विका हुए पासेल रेडी है सिर्फ 20,000 चली पई है। हाँ स्टोको लगे पैसो तो बिजली भी काट खानी ये इन्वर्टर वाला पूछे जे काट बिजली खानी ना अच्छा कंप्रेसर ना तो ई जा तो फ्रिज भी फासेल है ते बाटर है ते इसमें जी ये 70-80 नवी तो 90,000 नहीं बड़े इसमें बाटर है तो 50,000 जरा कहना 0 पॉइंट पहले आमिद को लगा आमिद नहीं दुकान